सुषमा स्वराज हमेशा अपनी बेबाकी के लिए जानी जाती रही। आपको संसद में सुषमा स्वराज के भाषण का एक अंश सुनाते हैं, जिससे आपको इसका अंदाजा हो जाएगा कि वो किस आक्रामकता के साथ अपनी बात रखती थीं और कैसे बीजेपी पर लगने वाला सांप्रदायिकता के आरोपों का जवाब देती थीं। अध्यक्ष जी, हम सांप्रदायिक हैं। हाँ, वकालत करते हैं।